बता ही रहे हैं, जो लोग पूछ रहे हैं, कुछ को इस्पालदा बता रहे हैं, प्रतीक जी बता रहे हैं, मैं भी बता रहा हूँ, पर सोचा कि टीम में बता दें सबको, कि ताकि कुछ यहाँ पे आए हो तो कुछ पता चले। मत करो ग्लास पहन लेना चाहिए अभी पर बहुत देर में त्रिशूल के साथ बहुत और अच्छा लगेगा। नहीं बट दिस इज क्रेजी व्यू। लोकजात यात्रा, तो नंदा देवी लोकजात यात्रा हर साल होती है, और नंदा देवी राजजात यात्रा वही यात्रा हर 12 साल में होती है। वो एशिया की सबसे लंबी पैदल यात्रा है, अभी तो उसे वर्ल्ड की घोषित किया गया है। 228 किलोमीटर की वो यात्रा है। तो वो लुहाजिंग से भी पीछे से आते हुए लुहाजिंग पे भी आती है, लुहाजिंग में मेला लगता है, वहाँ से वान में आती है, वान से फिर यहाँ पे गैरुली में आती है, गैरुली से यहाँ पे आती है। तो यहाँ पे जात होने के बाद में बांक में जाती हो, बांक गाँव में, तो ऐसे करके वापस जाती है। वो होता है लोकजात यात्रा में। लेकिन जब राजजात यात्रा होती है तो यहाँ पे भी स्टे होने के बाद में फिर वो आगे जाते हैं पात्रनाथ से थोड़ा, जहाँ थोड़ा सा ड्राई दिख रहा है ना, वहाँ थोड़ा सा ड्राई, ऐसा नहीं कि बोलेंगे ड्राई है ही नहीं। तुझे तो खेलने मिल जाए पहले। वही ये देखो। May God bless you. वो केक भी उड़ा। जिसका बर्थडे उसको 700 लेने तुम्हें पता नहीं था? वो कौन प्रोसेस कर रहा है मेरा वही तो मैं कह रहा हूँ। मेरा ही है ना भाई, मेरा ही है। आधार कार्ड सही था ना? So वही है, ऑफिशियली है, आधार कार्ड पे लिखा था। So at Idex we believe in celebrating all small big moments, and this is one of the special days for someone's personal life. So yeah, I just thought like we always have a cake on if there is someone's birthday on the trek, not when you are going back home. So yeah, this is a small token for our kitchen team from Idex team for Saurav. So Saurav, like if you want to share anything, like why you chose Some story. इसको कंसीडर नहीं कर रहे ये क्या है? आपने ये पीआई पूछ लिया था?